बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आर न्यू चैप्टर इज़ द लेबर लॉज इन पाकिस्तान। एंड प्रीवियसली हमने जो थोड़ा सा पढ़ा है वो हमने पढ़ा है कि यूनियंस क्या होती हैं एंड देन कलेक्टिव बार्गेनिंग एजेंट क्या होता है, वो भी पार्ट ऑफ लेबर लॉज ही हैं। बट आज हमने जो टॉपिक्स डिस्कस करने हैं दैट इज़ लीव पॉलिसी and some other policy related to factories and organizations, and then mainly we'll be talking about equal employment opportunity. So let's start with the labor laws in Pakistan. Now, starting from the very basics, actually there are some of the rights that law gives to the employees. They have been derived from the constitution of Pakistan. So like all countries, the constitution of Pakistan also gives some basic and fundamental rights to its people, and usi se kuch rights hum derive karte hain jinko hum labor laws mein bhi use karte hain aur usse determine karte hain ki labor jo hai, jo employees hain, jo human beings hain, unke kaun se rights hain aur unko kaise treat karna chahiye and employees ko employer ko kaise treat karna chahiye. So what are the do's and don'ts that relates to legalities of labor laws, वो हम इसमें थोड़ा सा डिस्कस करेंगे. सो पहली बात जो पार्ट टू है ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन दैट टॉक्स अबाउट द फंडामेंटल राइट्स एंड प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी. लाइक ऑल द कंट्रीज कॉन्स्टिट्यूशन, पाकिस्तानी कॉन्स्टिट्यूशन ऑल्सो प्रोवाइड सम फंडामेंटल राइट्स, जिसमें फॉर एग्जाम्पल Article 11 of the Constitution prohibits all form of slavery, forced labor, and child labor. Pakistan mein kisi kisam ki slavery ya forced labor and child labor allowed nahi hai. And you remember that we already talked about the child labor in our previous lectures, and usme humne kaha tha ki less than 14 years of age no children should be working in any factory or any establishment. इनफैक्ट किसी किस्म की जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज हैं उसमें भी उनको इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए. देन देर शुड बी नो स्लेवरी. आजकल फॉर एग्जाम्पल आप स्लेव्स जो हैं उनको नहीं रख सकते, विच मीन्स यू कैन नॉट, इन सिंपल टर्म्स यू कैन नॉट बाय पीपल एंड यू कैन नॉट देन बाय एंड सेल देम, सो वो भी प्रोहिबिटेड है. देन वी हैव द फोर्स्ड लेबर एंड चाइल्ड लेबर, ये दोनों किस्म की लेबर्स भी अलाउड नहीं है. देन आर्टिकल 17 प्रोवाइड्स फॉर द फंडामेंटल राइट टू एक्सरसाइज द फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन एंड द राइट टू फॉर्म यूनियन. अगेन टू फॉर्म यूनियंस एंड टू फॉर्म एसोसिएशंस, द राइट हैज ऑलरेडी बीन गिवन इन द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान. सो आर्टिकल 17 स्पीक्स अबाउट इट. देन वी हैव द आर्टिकल 18 दैट गिव्स द राइट टू इट्स सिटीजन to enter upon any lawful profession or occupation and to conduct any lawful trade or business. So it is our constitutional right that we can enter into any lawful profession or any occupation that we want, and we can conduct all sorts of trades or businesses as long as they are lawful. So अगेन ये बेसिक राइट है, फंडामेंटल राइट है टू ऑल द ह्यूमन बीइंग्स दैट दे कैन गो इनटू एनी फॉर्म ऑफ प्रोफेशन एंड ऑक्यूपेशन. सो पीपल आर फ्री टू चूज, बट द ओनली थिंग दैट यू नीड टू सी हियर इज दैट दीज प्रोफेशंस एंड ट्रेड्स शुड बी लॉफुल. सो देर आर नो इलीगल एक्टिविटीज. इफ देर आर नो इलीगल एक्टिविटीज देन ट्रेड इज फाइन, देन बिजनेस इज फाइन, देन एनी प्रोफेशन इज फाइन. देन another article which is 25 address the right to equality before the law and prohibition of discrimination on the grounds of gender alone, and we will also be talking about this equal employment opportunity, and we'll get to know that any sort of discrimination at any level of the employment is not allowed. So Pakistani labor laws and the fundamental rights have been derived from the constitution of Pakistan. Now we'll be talking about different concepts, so you'll have to
understand each concept separately. For example, the Factories Act, which governs the conditions of work of industrial labor, applies to factories employing 10 or more workers. So all the laws that we'll be talking about in this lecture, they are applicable to the factories who have 10 or more than 10 workers. Factories having less than 10 workers, we can say that these laws are not applicable on those factories. So actually, because when you define factories in labor laws of Pakistan, they're actually having 10 or more workers. So Article 37 makes provision for securing just and humane condition. Now, the important thing is that it is the responsibility of the factory owner or the factory occupier that whoever and no matter how many people are working there, they should be humane and just conditions. That means in all of their processes, they should be dealing with fairness. They should have justice in all of their procedures. And at the same time, the conditions in which people are working, they should be humane. For example, basic conditions are you need to give them, for example, water to drink, a clean water to drink. Then temperature-wise, a temperature should be such that it should be bearable and उसमें किसी भी ह्यूमन बीइंग का इस तरह का नुकसान ना हो. देन ऑब्वियसली आपकी जो लाइटनिंग है उसमें वो प्रॉपर लाइटनिंग हो जहाँ भी आपको जरूरत है. एंड देन अगेन ऑल दोज थिंग्स, फॉर एग्जाम्पल बहुत सारी फैक्ट्रीज में होता है, पेंट इंडस्ट्री में या केमिकल इंडस्ट्रीज में, उसमें इश्यूज होते हैं कि बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं जिससे आपको कुछ डिफरेंट डिजीजेस, डिफरेंट कंडीशंस डेवलप हो सकती हैं ह्यूमन बीइंग्स में. तो वो सारी कंडीशंस को जो है उनका ख्याल रखना जो है वो एम्प्लॉयर का काम है. देर आर सर्टेन टाइप्स ऑफ वैक्सीन्स विच शुड बी डन बिफोर एम्प्लॉइंग अ पर्सन, बिकॉज उसको चांसेस हो सकते हैं कि किसी ना किसी की बीमारी जो है वो एक सर्टन इंडस्ट्री से रिलेटेड होती है और उससे लग सकती है. सो इट इज द एम्प्लॉयर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी कि वो जस्ट एंड ह्यूमन कंडीशंस जो है वो फैक्ट्री की रखे. एंड ऑल्सो इंश्योरिंग दैट चिल्ड्रन एंड वुमेन आर नॉट एम्प्लॉयड इन वेकेशंस अनसुटेड टू देयर एज और सेक्स एंड फॉर मेटर्निटी बेनिफिट्स फॉर वुमेन इन एम्प्लॉयमेंट. एज वी ऑलरेडी टॉक्ड अबाउट व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द वुमेन एम्प्लॉयमेंट, कि बहुत सारी जो हमारी ऐसी फैक्ट्रीज में ऐसी ऐसे फंक्शंस हैं, ऐसी जॉब्स हैं विच आर नॉट सुटेड टू वेमेन एंड चिल्ड्रन. सो चिल्ड्रन एंड वेमेन शुड बी सेव्ड फ्रॉम दोज काइंड ऑफ लेबर्स. फॉर एग्जाम्पल जिसमें हमने कहा था कि कॉटन ओपनर्स में काम ना करें, हमने कहा था मूविंग मशीन्स पे काम ना करें, एंड देन बच्चों के लिए हमने कहा था कि कोई ऐसा काम ना हो जो उनके लिए ज़्यादा फिजिकल एफर्ट रिक्वायर करता हो. सो उन सारी चीजों का भी ख्याल जो है वो एम्प्लॉयर नहीं रखना है. देन एवरी एम्प्लॉयर इन एन इंडस्ट्री और कमर्शियल एस्टेब्लिशमेंट इज रिक्वायर्ड टू इशू अ फॉर्मल एम्प्लॉयमेंट लेटर एट द टाइम ऑफ एम्प्लॉयमेंट. सो फर्स्ट ऑफ ऑल इट इज वेरी नेसेसरी कि आप एक फॉर्मल लेटर जो है वो लाजमी अपने एम्प्लॉय को दें. रिटन अपॉइंटमेंट आप उसकी कर सकते हैं. अगर आप उसको वर्बल अपॉइंटमेंट करते हैं और आप फैक्ट्री हैं विच इज 10 और मोर देन 10 पीपल, तो आप उसकी वर्बल अपॉइंटमेंट नहीं कर सकते. ऑल दो वी टॉक्ड अबाउट इन आर कॉन्ट्रैक्ट, एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट के चैप्टर में, कि वर्बल कॉन्ट्रैक्ट्स हो सकते हैं बट एम्प्लॉयमेंट के कॉन्ट्रैक्ट्स एंड स्पेशली जो फैक्ट्री के कॉन्ट्रैक्ट्स हैं ये आपके वर्बल नहीं हो सकते. दे शुड बी रिटन एंड फॉर्मल अपॉइंटमेंट होनी चाहिए. नाउ फॉर्मल अपॉइंटमेंट के साथ साथ ये भी होना चाहिए कि आपने उस लेटर में कौन कौन सी चीजें जो हैं वो मेंशन करनी है. सो फर्स्ट ऑफ ऑल नेचर ऑफ द जॉब, व्हाट काइंड ऑफ जॉब यू आर गोइंग टू गिव टू दैट एम्प्लॉई. फॉर एग्जाम्पल उसकी आपने एचआर में या अदरवाइज सुना होगा, उसकी जॉब डिस्क्रिप्शन होती है. आपको उसको बताना है, जॉब डिस्क्रिप्शन देनी है या नेचर ऑफ जॉब बतानी है कि किस तरह की जॉब है. क्लैरिकल जॉब है, फिजिकल मैनुअल जॉब है, नॉलेज वर्कर है, अनस्किल्ड वर्कर है, स्किल्ड वर्कर है, किस तरह की उसकी
जॉब की नेचर है, तो आपने ये उसको मेंशन करना है इन दैट रिटन लेटर। देन टेन्योर ऑफ द अपॉइंटमेंट, टेन्योर इज कितने टाइम के लिए आप उसको हायर कर रहे हैं। नाउ इफ यू रिकॉल डिफरेंट टाइप्स ऑफ वर्कमैन दैट वी टॉक्ड अबाउट, जिसमें हमने कहा था एक परमानेंट वर्कर होता है, प्रोबेशनर होता है, बदली होता है, टेम्प्रेरी वर्कर होता है, एंड देन अप्रेंटिसेस के कुछ वर्कर्स होते हैं। सो इसी लेटर में यू नीड टू बी वेरी केयरफुल कि आपने उसको कितने टेन्योर के लिए हायर किया है, वो टेन्योर आपने मेंशन करना है उसमें, ताकि उसको पता हो कि कितने टाइम के लिए वो जॉब करने आया है। टेम्प्रेरी वर्कर है तो आप उसमें लिखें कि योर नेचर ऑफ वर्क एंड योर टेन्योर ऑफ वर्क इज लेस देन 9 months, और अगर परमानेंट के लिए आया तो आप उसको कह देंगे कि आप प्रोबेशन पीरियड सर्व करने के बाद परमानेंट हो जाएंगे अनलेस यू हैव बीन टर्मिनेटेड अदरवाइज। फिर आपने इंपॉर्टेंटली उसको बताना है कि उसकी पे कितनी होगी एंड अलाउंसेस कितने होंगे। सो ये भी अगेन कंडीशंस हैं जो आपने उसको रिटन लेटर में देनी है। पे में अगेन, अगर आप उसको डेली बेसिस पे रख रहे हैं, आप उसको आवरली बेसिस पे रख रहे हैं, आप उसको सैलरी मंथली सैलरी पर रख रहे हैं, एनुअल सैलरी डिस्कस कर रहे हैं, वीकली डिस्कस कर रहे हैं, या कमीशन पे रख रहे हैं, सो किसी भी फॉर्म में जो भी आप उसको पे दे रहे हैं और जो भी उसके अलाउंसेस बनते हैं वो आप उसको क्लियरली बताएंगे एम्प्लॉई को। एंड देन हाउ मेनी वर्किंग आवर्स एंड द पॉलिसी रिलेटेड टू वर्किंग आवर्स शुड बी मैंशनड इन द लेटर। ये हम थोड़ी सी नेक्स्ट एक दो स्लाइड्स में जाके बात कर रहे होंगे, उसमें आपको डिटेल में मैं आपको समझाऊंगा अभी कि वर्किंग आवर्स का क्या इशू होता है एंड कैसे आपको एडजस्ट करने होते हैं। बट जो भी आपकी पॉलिसी है, जितने भी वर्किंग आवर्स के लिए आपने उसको हायर किया है, वो आपने उसकी टर्म्स एंड कंडीशंस लिखनी है। देन अदर टर्म्स एंड कंडीशंस ऑफ द अपॉइंटमेंट, देर आर मेनी अदर टर्म्स एंड कंडीशंस ऑफ द एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट जो आपने सारी मेंशन करनी होती हैं। फॉर एग्जाम्पल, हमने बात की थी कॉन्ट्रैक्ट एट विल की, सेपरेशन कैसे होगी, नोटिस पीरियड कैसा होगा, नोटिस पीरियड में आपको एडवांस सैलरी मिलेगी नहीं मिलेगी, फिर हमने ये बात की कि प्रोबेशन कितनी होगी, प्रोबेशन में किन किन चीज़ों का ख्याल करना पड़ेगा। सो ऑल दोज थिंग्स शुड बी मैंशनड इन दिस रिटन लेटर एंड देर आर नो वर्बल एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट्स। So these contracts should be written. Preferably, these contracts are written on the letterhead of a company or a factory or of the organization. और जो employer होता है या आपका जो HR manager होता है, जो भी authorized है, वो भी sign करता है और employee भी sign करता है, ताकि कल को कोई भी ऐसा issue आता है तो they should be careful और उन terms and conditions पे वापस जाके they can bargain over it, या जैसे भी आगे further उनकी employment चलेगी वो उन basis पे चलेगी जिस तरह कॉन्ट्रैक्ट में चीजें लिखी होंगी। देन अगेन, जैसे हमने बात की है कि लोगों को हायर करने के लिए अगर आपको रिटन लेटर देना है, इसी तरह टर्मिनेशन ऑफ द अपॉइंटमेंट मस्ट बी कम्युनिकेटेड इन राइटिंग। टर्मिनेशन का मतलब है अगर आपने उस बंदे को, उस एम्प्लॉय को जॉब से निकालना है, दैट इज नोन एज टर्मिनेशन, जब एम्प्लॉयर खुद एम्प्लॉय को निकाल रहा होता है, तब भी आपने वर्बल कोई बात नहीं करनी। रिटन जो है वो आपका एक्चुअली एक लीगल और एक सही डॉक्यूमेंट होगा, फॉर्मल डॉक्यूमेंट होगा, जिसपे आप उसका रीजन लिख रहे हैं, या आप उसको कितना नोटिस पीरियड दे रहे हैं, या आप उसको अगर एडवांस सैलरी दे के कुछ दिन के अंदर ही उसको जॉब से निकालना चाह रहे हैं, या जो भी आपकी टर्म्स एंड कंडीशंस हैं उसकी टर्मिनेशन की, वो आपको उसको लिख के देनी है। But the idea is that this should also be in writing. So under section 46 of the Industrial Relations, aggrieved employee may proceed him or herself or through labor union within 3 months. Aggrieved employee कौन होता है? For example, जिस employee को terminate किया जा रहा है और उसको लगता है कि उसकी termination जो है वो just grounds पे नहीं हुई, वो ठीक नहीं हुई, कोई उसमें प्रॉब्लम है, कोई ऐसा इशू है, तो उसके पास क्या ऑप्शंस हैं कि विद इन थ्री मंथ्स ही और शी इज गोइंग टू गो टू द लेबर कोर्ट। या तो वो खुद डायरेक्टली लेबर कोर्ट में चला जाए और ऑब्वियसली लॉयर के थ्रू, या खुद से वो केस फाइल कर दे कि मेरी टर्मिनेशन जो है वो ठीक नहीं हुई, और वो अपनी
यूनियन जो लेबर यूनियन है उसके सीबीए के थ्रू या अदरवाइज जो भी जिसको भी अथॉरिटी हो लेबर यूनियन में उसके थ्रू वो अपना केस विद इन 3 मंथ्स फाइल कर सकता है लेबर कोर्ट में। सो उसके पास दो ऑप्शंस हैं। यूजली प्रॉब्लम ये होता है कि बहुत सारे लोग जो हैं वो दे आर नॉट इवन अवेयर कि वो कोर्ट में जा सकते हैं। सो यूनियंस उनको हेल्प कर देती हैं कि वो किस तरीके से कोर्ट में जाएंगे एंड क्या उनके रीजंस होंगे एंड ऑल दोज थिंग्स। सो दे हैव 3 मंथ्स कि अगर उनकी टर्मिनेशन जो है वो जस्टिस उस पर नहीं है ग्राउंड पे तो फिर वो लेबर कोर्ट को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। देन अंडर द फैक्ट्रीज एक्ट 1934 नो अडल्ट एम्प्लॉई डिफाइंड एज द वर्कर हु हैज कंप्लीटेड हिज 17th ईयर ऑफ एज, ये हमने पहले बात कर ली थी, कैन बी रिक्वायर्ड और परमिटेड टू वर्क इन एनी एस्टेब्लिशमेंट इन एक्सेस ऑफ 9 आवर्स अ डे एंड 48 आवर्स अ वीक। सो अगर तो वो एडोलेसेंट है उसके लिए तो आपको पता है कि वर्किंग आवर्स जो है जो लास्ट लेक्चर्स में हमने डिस्कस किया उसके वर्किंग आवर्स जो है वो कम है, दैट इज 5 वर्किंग आवर्स पर डे। बट फॉर एन अडल्ट यू हैव 17, जिसकी एज जो है वो 17 ईयर्स या उससे ज्यादा हो उसके लिए रिस्ट्रिक्शन ये है कि मैक्सिमम उससे जो आप काम करवा सकते हैं दैट इज 9 आवर्स इन अ डे एंड 48 आवर्स इन अ वीक। इस कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा जरा समझ लेते हैं। सेक्शन 8 ऑफ द वेस्ट पाकिस्तान शॉप्स एंड एस्टेब्लिशमेंट ऑर्डिनेंस 1969 रिस्ट्रिक्ट्स वीकली आवर्स टू 48। तो बिकॉज मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था कि जितने भी लेबर लॉज हैं ये सारे प्रोविंशियल गवर्नमेंट बना रही होती है, देर इज अ पॉसिबिलिटी कि हर प्रोविंस के डिफरेंट नंबर ऑफ आवर्स हों, बट इन पाकिस्तान ऑलमोस्ट ऑल प्रोविंसेस दे हैव द सेम नंबर ऑफ आवर्स। नाउ द मैकेनिज्म इज कि एक बंदा जो है देखो मैक्सिमम वो 9 आवर्स की अपनी ड्यूटी करेगा, जो एक अडल्ट है 9 आवर्स पर डे की ड्यूटी करेगा। अब इसमें ये हो सकता है कि वो कम करे, फॉर एग्जाम्पल बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन हैं दे आस्क देयर वर्कर्स टू वर्क फॉर 8 आवर्स ओनली, दैट इज फाइन, बट 9 से ज्यादा जॉब करवाना जो है वो लीगल नहीं है अनलेस केसेस जो हम अभी डिस्कस करेंगे थोड़े टाइम में। बट अगर आपकी जॉब नेचर इस तरह की है कि आपको एक बंदे को 9 आवर्स से ज्यादा काम करवाना पड़ता है इन अ डे, तो फिर सेकेंड कंडीशन जो है वो अप्लाई हो जाती है कि 48 आवर्स से ज्यादा वीकली आवर्स ना हो। अब ये कैसे कैलकुलेट होगा? फॉर एग्जाम्पल अगर आप 6 डेज के लिए एक एम्प्लॉय को बुलाते हो तो 6 डेज वो आता है और वो 8 आवर्स के लिए आपके पास काम करता है। अब 6 डेज हैं और 8 आवर्स हैं आपके पास, सो इफ यू सिंपली मल्टीप्लाई दिस 6 × 8 यू विल गेट 48। तो आपके पास फॉर एग्जाम्पल ये एक ऑप्शन है कि आप 6 डेज के लिए उस एम्प्लॉय को बुलाएं और 8 आवर्स के लिए वो काम करे पर डे 48। सो ये कंडीशन तो हमारी बिल्कुल ठीक है बिकॉज 8 आवर्स पर डे है विच इज लेस देन 9 आवर्स एंड टोटल जो है 48 आवर्स से ज्यादा एक्सीड नहीं कर रहे हम। दूसरी कंडीशन क्या है? सम पीपल कॉल देयर एम्प्लॉयज फॉर 5 डेज। अगर आपने 5 डेज फॉर एग्जाम्पल किसी को बुलाना है तो देन यू कैन कॉल दैट पर्सन फॉर हाउ मेनी आवर्स? सो इफ यू जस्ट गो फॉर 5 × 9 तो आपके पास अगर 9 आवर्स वो डेली आ रहा है तो 5 × 9 इज इक्वल टू 45। ऐसे भी कुछ ऑर्गेनाइजेशंस कर रही हैं और वो 45 डेज के लिए बुला रही है विच इज अगेन डेली 9 आवर्स और उससे कम है और वीकली जो है वो 48 आवर्स से कम है। सम ऑर्गेनाइजेशंस आर कॉलिंग पीपल फॉर 5 आवर्स, सॉरी 5 डेज × 8, सो वो भी बात ठीक है बिकॉज उसमें भी दोनों कंडीशंस मीट हो रही हैं। वन कंडीशन इज के वीकली आवर्स जो हैं वो 40 है ना, विच इज लेस देन 48, एंड डेली
एट आवर्स हैं, सो बोथ आर फाइन। हम ये नहीं कह रहे कि 9 से ज्यादा जो है वो ऑब्वियसली आप काम करवा सकते हैं या नहीं करवा सकते, हमें दोनों कंडीशंस के मुताबिक देखना है। अगर आपके डेली आवर्स 8 से कम हैं या वीकली आवर्स 48 से कम हैं या 48 हैं, बोथ आर फाइन, बट वीकली आवर्स 48 से एक्सीड नहीं करने चाहिए एंड डेली आवर्स 9 से एक्सीड नहीं करने चाहिए। नाउ देर आर समटाइम्स कंडीशंस जिसमें आपको डेली आवर्स, सपोज द नेचर ऑफ द जॉब इज सच दैट अ पर्सन विल हैव टू वर्क फॉर 12 आवर्स, मे बी किसी ऑर्गेनाइजेशन का प्रॉब्लम हो, उसको पर आवर पर डे जो है वो 12 आवर्स के लिए काम करना पड़े एक एम्प्लॉय को, विच इज अ पॉसिबिलिटी। होता है कई दफा शिफ्ट में ऐसे लोग काम कर रहे होते हैं। इफ दिस इज द सिचुएशन देन बिकॉज 12 आवर्स पर डे काम कर रहा है, सो 12 आवर्स पर डे जब काम कर रहा होगा तो फोर्थ डे पे उसके जो आवर्स हैं वो पूरे हो जाएंगे 48। तो अगर फोर्थ डे पे उसके 48 आवर्स पूरे हो जाते हैं तो फिर आप उसको हो सकता है कि 4 डेज के लिए ही बुला रहे हो एंड नॉट फॉर 5-6 डेज। तो इस सूरत में देखो, एक तो प्रॉब्लम आ रही है कि डेली आवर जो है वो 12 से ज्यादा 9 से ज्यादा है, विच इज 12, पर एट द सेम टाइम आपकी सेकंड कंडीशन जो है वो मीट हो रही है, तो दिस इज फाइन, दिस नो प्रॉब्लम। और इफ यू आर कॉलिंग पीपल फॉर फॉर एग्जाम्पल 8 आवर्स पर डे और वो 6 डेज के लिए बुला रहे हो, तब भी ठीक है। नाउ मेन आइडिया इज कि इन दोनों कंडीशंस को आप वायलेट नहीं कर सकते, बट अगर आपको कोई एक कंडीशन फॉर एग्जाम्पल पर डे वाली कंडीशन जो है वो वायलेशन उसकी करनी पड़े भी, तो आपकी फिर वीकली वाली जो कंडीशन है 48 आवर्स वाली, उससे आपके आवर्स एक्सीड नहीं करने चाहिए। सो दिस पर्सन हु इज वर्किंग फॉर 12 आवर्स अ डे फॉर 4 डेज विल गेट, मे बी विल गेट 3 हॉलीडेज इन अ वीक। क्यों? क्योंकि इसके 48 आवर्स पूरे हो चुके हैं। सो ये कॉन्सेप्ट आपको थोड़ा सा समझ के चलना है। इस पे मैं थोड़ा सा एंड में आपको बता रहा हूँ लास्ट स्लाइड में, बट स्टिल नाउ दिस इज वॉट द लॉ इज सेइंग कि आप इसके बियॉन्ड नहीं जा सकते। ये आपके नॉर्मल वर्किंग आवर्स हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर बहुत सारे लोग जो हैं, जो अडल्ट्स हैं स्पेशली, डबल ड्यूटी कर रहे होते हैं या वो कई दफा हाफ ड्यूटी एक्स्ट्रा कर रहे होते हैं या कुछ आवर्स एक्स्ट्रा लगा रहे होते हैं, तो उसमें फिर क्या होता है कि उसमें आपको एक्स्ट्रा पैसे मिलते हैं। इन दैट केस आपकी सैलरी या आपकी जो डिसाइडेड वेज या पे होती है उससे आपको अलहदा पैसे मिलते हैं जो कि डिफरेंट फैक्टर्स पे डिटरमिन होते हैं, दैट वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट इन आवर लास्ट स्लाइड। सो द आइडिया इज दैट पीपल हु आर 17 ईयर्स ऑफ एज और मोर देन 17 ईयर्स ऑफ एज आर नोन एज अडल्ट्स एंड यू कैन नॉट आस्क दोज पीपल टू वर्क फॉर यू फॉर मोर देन 9 आवर्स और मोर देन 48 आवर्स अ वीक। सो 9 आवर्स अ डे और 48 आवर्स अ वीक, इससे बियॉन्ड आप नहीं जाएंगे। अगर आपको पर डे 9 आवर्स से ज्यादा जाना पड़ता है तो देन यू आर गोइंग टू मेक श्योर के द आवर्स डू नॉट एक्सीड 48 आवर्स पर वीक। सो ये कुछ कंडीशन जो है आपको एम्प्लॉयज के लिए फॉलो करनी होती हैं। देन इफ यू लुक एट सम मोर लॉज, सेक्शन 22B ऑफ द माइंस एक्ट। नाउ दीज आर द लॉज विच आर एप्लीकेबल ऑन माइन वर्कर्स। माइन वर्कर्स के जो आपके लॉज हैं वो रिस्ट्रिक्ट करते हैं आपके वीकली आवर्स एट 48 आवर्स और 8 आवर्स ईच डे। नाउ दे आर स्लाइटली डिफरेंट, व्हाई वील टॉक अबाउट लेटर। सो इनका क्या है, ऑब्वियसली वीकली आवर्स अगेन 48 आवर्स ही हैं वर्किंग आवर्स, बट डेली आवर्स जो हैं ये आपके 8 आवर्स बन गए हैं। आप माइन वर्कर्स के लिए, सिर्फ जो रिमेनिंग नॉर्मल फैक्ट्री के वर्कर्स हैं उनके लिए आपका जो है दैट इज स्टिल दैट इज फाइन, दैट्स नो प्रॉब्लम कि आप उनको जो नॉर्मल वर्कर्स हैं उनको 8 आवर्स नहीं करने की जरूरत, अगर 8 आवर्स करते हैं तब भी ठीक है, बट माइन वर्कर्स के लिए 8 से ज्यादा एक्सीड आवर्स नहीं करने चाहिए। नाउ अनदर कॉन्सेप्ट, इनके लिए विद
द लिमिटेशन ऑफ स्प्रेड ओवर 12 hours एंड इंटरवल फॉर रेस्ट फॉर 1 hour एवरी 6 hours. नाउ देर आर सो मेनी कॉन्सेप्ट इन्वॉल्व. पहली बात, जो माइन वर्कर्स हैं इनके वर्किंग आवर्स पर डे आर 8 एंड टोटल वर्किंग आवर्स पर वीक आर 48. ये तो हमने लास्ट स्लाइड में पढ़ा, हमें थोड़ा क्लियरली समझ आ गया. बट देर इज अनदर कंडीशन विच इज सेइंग विद द मिनिमम विद द लिमिटेशन ऑफ स्प्रेड ओवर 12 hours. स्प्रेड ओवर 12 hours का मतलब ये है माइंड वर्कर्स के लिए स्पेशली कि अगर जो है आपका एक दिन की जॉब एंड नेक्स्ट डे की जॉब उसमें मिनिमम 12 hours का जो स्प्रेड ओवर है वो होना चाहिए. अब इसको जरा देखो गौर से क्या हम कहना चाह रहे हैं. फॉर एग्जाम्पल एक वर्कर जो है उसकी ड्यूटी एक दिन की एंड हो रही है 7 PM इन द इवनिंग. शाम को 7 PM पे उसकी जॉब खत्म हो रही है. अब ऑब्वियसली नेक्स्ट डे उसने फिर जॉब पे आना तो है. अब नेक्स्ट डे आप उसको 7 PM से पहले जॉब पे नहीं बुला सकते, सॉरी 7 AM से पहले नहीं आप उसको बुला सकते. क्यों? बिकॉज आपको जब उसकी प्रीवियस डे की जॉब खत्म हो रही है और नेक्स्ट डे की जॉब शुरू हो रही है उसमें मिनिमम 12 hours का स्प्रेड ओवर चाहिए. आप सिंपली ये समझो कि एक दिन की जॉब खत्म होने के बाद और नेक्स्ट डे की जॉब स्टार्ट होने के दरमियान कम अज कम जो 12 घंटे हैं उनका ब्रेक उसको मिलना चाहिए. बिकॉज नॉर्मल फैक्ट्रीज में तो ये हो जाता है ना कि कई दफा आप रात को 8 बजे ड्यूटी आपकी खत्म हो रही है एंड 8 hours के बाद आपकी शायद दोबारा ड्यूटी स्टार्ट हो जाए. वो पॉसिबिलिटी है, कोई ऐसा लोग डबल ड्यूटी भी कर लेते हैं. बहुत सारे एम्प्लॉयज जो हैं वो 2 दिन बाद डबल ड्यूटी करते हैं एंड देन दे टेक अ रेस्ट ऑफ 2 days एंड देन आफ्टर 2 days दे डू द डबल ड्यूटी एंड देन टेक अ रेस्ट ऑफ 2 days. बट माइन वर्कर्स के लिए इट इज इंपॉर्टेंट कि एक और दूसरे दिन के दरमियान एटलीस्ट 12 hours का स्प्रेड होना चाहिए. दिस इज वन कॉन्सेप्ट. सेकेंडली आपका जब वो जॉब कर रहे हों विच मीन्स जब 8 hours अपने डेली काम कर रहे हों एंड इंटरवल फॉर रेस्ट फॉर 1 hour एवरी 6 hours. अब जब वो अपनी जॉब कर रहे हैं तो स्ट्रेट फॉरवर्डली आप उनसे मोर देन 6 hours की जॉब्स नहीं करवा सकते. आई बिलीव मेजर रीजन इज दैट बिकॉज माइंस में ऑक्सीजन लेवल लो होता है, डस्ट होती है, कंडीशंस आर नॉट वेरी गुड. सो आइडिया इज कि लोगों को बहुत ज्यादा जो है वो एफर्ट एक्सर्ट ना करना पड़े और 6 hours के बाद एटलीस्ट दे शुड गेट 1 hour रेस्ट एंड देन द रेस्ट ऑफ द 2 hours दे कैन स्पेंड. अब इसका ये मतलब नहीं है कि आपने 6 hours से पहले उनको ब्रेक नहीं देनी. इसका ये मतलब है कि मैक्सिमम उनकी जो विदाउट ब्रेक काम करने का इंटरवल है इट कैन नॉट बी मोर देन 6 hours. हाँ, गुड कंपनीज क्या करती हैं, मे बी वो 3 hours के बाद 4 hours के बाद ब्रेक दे देती हूँ 1 घंटे की एंड देन फिर वो 4 hours के बाद कुछ ब्रेक दे देती हूँ. सो इस तरीके से वो चल रही होती हैं. बट आपको मैक्सिमम उनका जो विदाउट ब्रेक टाइम है इट शुड नॉट एक्सीड 6 hours. सो आई होप थोड़ा समझ आ रही होगी. बट जरा दोबारा इसको देख लें कि नॉर्मली हमारे पास वर्किंग आवर्स थे 9 hours पर डे एंड 48 hours पर वीक पे लिमिट किया हुआ था. बट व्हेन वी टॉक अबाउट दीज माइन वर्कर्स, माइंस में जो काम कर रहे होते हैं इनके लिए थोड़ा सा सेपरेट रखा हुआ है कि 8 hours पर डे एंड 48 hours पर वीक ये तो लिमिट है. बट एट द सेम टाइम इनकी एक दिन की ड्यूटी एंड दूसरी दिन की ड्यूटी में जो फर्क होगा दैट विल बी 12 hours. जो इनकी ब्रेक होगी बिटवीन ड्यूटी ऑफ द प्रीवियस डे एंड द ड्यूटी ऑफ द नेक्स्ट डे दैट शुड बी एटलीस्ट 12 hours का उसमें इंटरवल हो. एंड एट द सेम टाइम जब वो अपनी जॉब कर रहे हों तो कंटिन्यूसली 6 hours से ज्यादा जॉब नहीं कर सकते. 6 hours के बाद एटलीस्ट उनको 1 hour की ब्रेक चाहिए
एंड 1 आवर ब्रेक के बाद आप उनको दोबारा काम पे लगा सकते हैं, विच मीन्स आप स्ट्रेट फॉरवर्डली 8 आवर्स की ड्यूटी स्ट्रेट फॉरवर्डली नहीं करवा सकते. देन वी हैव द फैक्ट्रीज एक्ट 1934 विच सेज दैट एवरी वर्कर हु हैज कंप्लीटेड अ पीरियड ऑफ 12 मंथ्स ऑफ कंटिन्यूस सर्विस इन अ फैक्ट्री शैल बी अलाउड हॉलीडेज फॉर 14 कंसेक्यूटिव डेज. ये जो हम पहले भी आपको बताया कि बात कर रहे थे एनुअल कैजुअल लीव्स की, सो 14 कंसेक्यूटिव डेज जो हैं वो आप उनको अलाउ कर करने चाहिए, मैंडेटरी हैं. एंड इफ ही फेल्स टू अवेल होल लीव्स द पार्ट और अनअवेल्ड लीव्स विल बी कैरिड फॉरवर्ड इन द नेक्स्ट ईयर. ये भी कॉन्सेप्ट हमने बड़ा गौर से उसने समझा था कि अगर वो अपनी 14 इन हॉलीडेज में से हॉलीडेज नहीं करता तो फिर आप उसको या तो उसको कैरी फॉरवर्ड कर देते हो नेक्स्ट ईयर में पार्शली और फुली, या फिर मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट बताया था लीव इन कैशमेंट कर देते हो उसको उन छुट्टियों की बजाय, बिकॉज ये पेड हॉलीडेज होती है उसकी पेड लीव्स होती हैं, तो आप उसको कैश दे देते हो जितना उसका प्रो डाटा बेसिस पे पर डे का बन रहा होता है, जितनी भी लीव्स उसने अवेल नहीं की होती अनअवेल्ड लीव्स पे आप उनको लीव इन कैशमेंट दे देते हो, या फिर आप उसको नेक्स्ट ईयर में ट्रांसफर कर सकते हो. देन वी हैव द मैटरनिटी बेनिफिट ऑर्डिनेंस 1958 एंड इट स्टिपुलेट्स दैट अपॉन द कंप्लीशन ऑफ 4 मंथ्स एम्प्लॉयमेंट और द क्वालिफाइंग पीरियड फॉर वुमेन इफ दे हैव कंप्लीटेड 4 मंथ्स, जिसको आप प्रोबेशन भी यूजली 3 मंथ्स 4 मंथ्स कह रहे होते हो, और द क्वालिफाइंग पीरियड जो भी ऑर्गेनाइजेशन ने रखा होता है, मोस्टली इट इज 6 मंथ्स, समटाइम्स इट इज मैक्सिमम इट इज अप टू 1 ईयर, बट जो भी क्वालिफाइंग पीरियड रखा होगा, जैसे ही वो अपना एम्प्लॉयमेंट का टाइम पूरा कर लेंगी, एंड इफ देयर इज अ नीड अ वर्कर मे हैव अप टू 6 वीक्स पैटर्नल एंड पोस्टनेटल लीव विद पे. सो अगर आपके पास फीमेल वर्कर्स हैं हु हैव कंप्लीटेड देयर 4 मंथ्स और हैव कंप्लीटेड देयर प्रिस्क्राइब्ड पीरियड जो भी ऑर्गेनाइजेशनल पॉलिसी में होगा, दे कैन टेक 6 वीक्स पैटर्नल लीव एंड पोस्टनेटल लीव विद पे. सो ये पेड लीव्स वुमेन के लिए मैटरनिटी राइट्स एंड स्पेशल मैटरनिटी बेनिफिट ऑर्डिनेंस में ये बताया हुआ है. नाउ 2 मोर थिंग्स, 6 वीक्स आर पेड, बट इफ दे वॉन्ट लीव्स फॉर मोर देन 6 वीक्स लीव्स नहीं आप रोक सकते, बट वो विद पे नहीं होंगी. 6 वीक्स के लिए इट इज पेड एंड 6 वीक्स के बियॉन्ड आप लीव देनी पड़ेगी आपको ऑर्गेनाइजेशन को, लेकिन आप उसको अनपेड कर सकते हो, विदाउट पे कर सकते हो. And then the Maternity Benefit Ordinance 1958 prohibits the dismissal of women during her maternity leave. आप ऐसे नहीं कर सकते कि वो maternity leave पे है एक आपकी employee और आप उसको dismissal का letter दे दें. This is not possible. If there is any problem, you'll have to wait for her to rejoin, resume her duties, and then see, and then you can terminate. So during this leave, you cannot terminate the एम्प्लॉई. सो ये भी लॉस जो है, ये भी लेबर लॉस के मैटरनिटी लॉस बेनिफिट्स में जो है वो आ रहे होते हैं. देन अंडर सेक्शन 49 ऑफ द फैक्ट्रीज एक्ट वर्कर्स आर एंटाइटल्ड टू एंजॉय ऑल गैजेटेड हॉलीडेज. अब गैजेटेड हॉलीडेज आर हॉलीडेज दैट आर सेट बाय द गवर्नमेंट टू बी मैंडेटरी. आपको पता है हर कंट्री में और इस तरह पाकिस्तान में बहुत सारी जो आपको हॉलीडेज हैं वो टाइम टू टाइम आ रही होती हैं, गवर्नमेंट अनाउंस करती है. सो ऐसी हॉलीडेज जो गवर्नमेंट अनाउंस करती है कि पब्लिक हॉलीडे है, वो सारी हॉलीडेज जो हैं वो आपकी गैजेटेड हॉलीडेज कहला रही होती हैं. सो ऑल वर्कर्स आर दे हैव अ राइट दे शुड इंजॉय देयर गैजेटेड हॉलीडेज. आप अगर गूगल पे देखो या किस जगह पे भी देखो तो आपको हर साल की गैजेटेड हॉलीडेज जो है वो आपको क्लियरली पता चल जाती है कि पाकिस्तान की गैजेटेड हॉलीडेज कौन कौन सी हैं. सो इस तरीके से जितने भी वर्कर्स हैं दे हैव अ राइट कि वो अपनी गैजेटेड हॉलीडेज इंजॉय करें. नाउ बहुत सारी फैक्ट्रीज बिकॉज दे आर रनिंग फॉर 24 आवर्स एंड दे नीड पीपल
कि जो काम करते रहे एंड फैक्ट्रीज को बंद नहीं कर सकते, मशीन्स को बंद नहीं कर सकते, तो समटाइम्स दे रिक्वायर यू टू वर्क ऑन इवन ऑन गेजेटेड हॉलीडेज. बट अगर ऐसा होता है, इफ अ वर्कर इज रिक्वायर्ड टू वर्क ऑन अ हॉलीडे, गेजेटेड हॉलीडे, ही और शी विल बी अलाउड सब्स्टिट्यूट हॉलीडे ऑन फुल पे. फॉर एग्जाम्पल, अगर आप उसको 25 दिसंबर है, गेस्टेड हॉलीडे है, और अगर आप उसको बुलाना चाहते हैं वर्कर को और काम करवाना चाहते हैं, तो आप बिल्कुल करवा सकते हैं. बट फॉर दैट आप उसको कोई ऑल्टरनेट ऑफ देंगे. नाउ मैनी फैक्ट्रीज, बिकॉज दे रनिंग फॉर 24 आवर्स एंड दे ऑलरेडी हैव अ शॉर्टेज ऑफ लेबर, वो क्या करती हैं कि वो उनको ऑल्टरनेट छुट्टी तो नहीं देती, लेकिन वो उनको पे कर देती हैं उसका. दैट इज इक्वली फाइन, अगर आप उनको पे कर दें या आप उनको ऑल्टरनेट हॉलीडे दे दें विद पे. सो दोनों कंडीशंस में इट इज फाइन. बट द गेस्टेड हॉलीडेज आर पेड हॉलीडेज, एंड जो भी गवर्नमेंट अनाउंस करती है उसको फैक्ट्री के वर्कर्स को आपको वो छुट्टियां देनी चाहिए और पेड होनी चाहिए. एंड इफ दे आर इफ दे हैव टू वर्क ऑन दोज फॉर दोज डेज, तो आप उनको उसका या पे करेंगे या आप उनको एक alternate holiday देंगे with full pay. Then further laws emphasize on cleanliness, drainage, ventilation and hygiene of workplace. हम जो शुरू में स्लाइड में बात कर रहे थे ह्यूमेन एंड जस्ट कंडीशंस, असल में ये भी उसी लॉ से रिलेटेड है कि आपकी जो जो जॉब करने वाली जगह है, फॉर एग्जांपल फैक्ट्री है, ऑर्गेनाइजेशन है, ऑफिसेज हैं, क्लीनलीनेस पे पूरा फोकस होना चाहिए. आपका ड्रेनेज सिस्टम बड़ा इंपॉर्टेंट है, बिकॉज वेस्ट मैनेजमेंट आप कैसे कर रहे हो, एम्प्लॉयज़ पे भी उसका इम्पैक्ट आ सकता है कोई भी अगर ऐसी टॉक्सिक चीज़ें हैं. देन वेंटिलेशन हैं आपकी, वो प्रॉपर होनी चाहिए विद एग्जॉस्ट फैंस एंड ऑल दोज अदर फैसिलिटीज. And hygiene of workplace is also very important. So you need to keep in mind कि जो workers आपके पास काम कर रहे आ रहे हैं उनकी health और उनकी hygiene, ये सारी की सारी employer की जिम्मेदारी है कि उनको जिस workplace पर वो काम करवा रहा है वो इतनी साफ़ सुथरी और इतनी healthy place हो कि उन employees को कोई ऐसा issue ना आए. Then further there should be provision of drinking water. साफ पीने का पानी जो है दैट शुड बी अवेलेबल. नाउ ये अगेन जो हमने समझा था ना, लीगली रिक्वायर्ड बेनिफिट्स हैं या लीगली रिक्वायर्ड फैक्टर्स हैं, ये उन चीज़ों में आता है कि आपको उनको ड्रिंकिंग वाटर जो है, फॉर एग्जांपल बहुत सारी फैक्ट्रीज तो अगर मिनरल वाटर प्रोवाइड कर रही है दैट इज ऑल्सो फाइन, बहुत सारी फैक्ट्रीज ने फिल्टर्स लगाए होते हैं दैट इज ऑल्सो फाइन. बट द मेन आइडिया इज दैट पीपल शुड हैव clean and healthy drinking water available at their workplaces. Then all passages, stairs, entrances and exit points must be open and properly lighted to ensure safety. Properly जो है वो उनमें lighting हुई हो. बहुत सारे आपको पता है कि organizations ने एग्जिट डोर्स बनाए होते हैं, एग्जिट स्टेयर्स बनाई होती हैं, दे शुड बी अवेलेबल. एंड ऐसी चीज़ें जो हैं वो फैक्ट्री बनने से या बिल्डिंग बनने से पहले जो है जब अप्रूव हो रही हों तब भी जहन में रखा जाता है. फायर एक्सटिंग्विशर्स का ऑब्वियसली सेफ्टी एंड हेल्थ के साथ बड़ा इशू होता है कि वो अवेलेबल होने चाहिए, उनकी टाइम टू टाइम ट्रेनिंग्स होते रहने चाहिए. सो ये सारी जो सेफ्टी एंड हेल्थ के इशूज़ हैं, एम्प्लॉयर शुड बी वेरी केयरफुल कि वो प्रोवाइड कर रहा हो अपने एम्प्लॉयज़ को. Then Article 38 of the Constitution speaks achieving equality in the form of securing a well-being of people irrespective of their sex, caste or race. Again, सब की जो well-being है वो भी आपको उसका भी ख्याल रखना है. It's not कि आप किसी एक gender का या एक किसी caste का या किसी एक religion का या किसी एक race का ज़्यादा ख्याल कर रहे हैं और दूसरों का ख्याल नहीं कर रहे. ऐसा कर रहे हैं तो फिर आप इक्वल एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी के अगेंस्ट जा रहे हैं. देयर इज अनदर कॉन्सेप्ट ऑफ ओवरक्राउडिंग. बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं वो
उनको बार बार चेक किया जाता है, बार बार इंस्पेक्ट किया जाता है कि किसी ऑर्गेनाइजेशन में ओवरक्राउडिंग तो नहीं होगी। ओवरक्राउडिंग का सिंपल मतलब यह है कि जितने लोग वहां काम कर रहे हैं, क्या वो जगह जो है वो उन सारे लोगों के लिए इनफ है। फॉर एग्जाम्पल, इफ कोई जिस तरह डिसाइड आप कर लेते हो कि एक बंदे के लिए आपको कितना स्क्वेयर फीट की जगह जो है वो चाहिए कि वो अपना इजीली काम कर सकता है। एंड देन अगेन, आपको पता है कि ये सारी पेंडेमिक और जितनी डिजीजेज हैं, ये इनका भी प्रॉब्लम होता है कि एक बंदे से दूसरे बंदे को ना लग जाए, तो उसमें भी आपने ज़रा केयरफुल रहना होता है। बट ओवर क्राउडिंग सिंपली ये नहीं आप कर सकते कि एक छोटी सी जगह में आप बहुत सारे लोग जो हैं वो जॉब्स कर रहे हों। बहुत सारी इस पे केस स्टडीज और बहुत सारी इस पे जो है वो आर्ग्यूमेंट्स होती रहती हैं, बट पाकिस्तान में ओवर क्राउडिंग जो है उस पे इंस्पेक्टर्स होते हैं, जाके चेक कर रहे होते हैं, एंड देर इज अ सेट फॉर्मूला कि कितने स्क्वेयर फीट और कितने लोग काम कर रहे हैं, उस हिसाब से उस जगह को मेजर किया जाता है। सो नो वर्क रूम इन एनी फैक्ट्री शेल बी ओवर क्राउडेड टू एन एक्सटेंट जिसमें इंजरीज टू दी हेल्थ एंड द वर्कर्स वहाँ जो है उनको कोई ऐसी प्रॉब्लम्स हो सकें, किसी किस्म की कोई इंजूरियस सिचुएशंस एंड किसी किस्म का जो है वो किसी किस्म की कोई इंजरीज जो है उनको वहाँ ना हो सकें। इतनी स्पेस आपको लोगों को एक्चुअली देनी होती है। सो ओवरक्राउडिंग का भी आपको ख्याल रखना पड़ता है कि फैक्ट्री में किसी तरह की ओवरक्राउडिंग ना हो। देन देर इज अ लेबर लॉज में पेमेंट ऑफ वेज एक्ट 1936 रेगुलेट्स द पेमेंट ऑफ सर्टेन क्लासेस ऑफ इंडस्ट्रियल वर्कर्स। आपको लोगों को जो उनकी पेमेंट्स हैं वो टाइमली पे करना है। बहुत सारी फैक्ट्रीज कई दफा बिकॉज लोगों को अवेयरनेस नहीं होती, तो कई मंथ की सैलरीज जो है हम लोगों की नहीं पे कर रहे होते, विच इज इलीगल। सो पेमेंट ऑफ वेज एक्ट जो है वो हमें क्या एक्चुअली बता रहा होता है। पहली बात, द एक्ट एनफोर्सेस पेमेंट ऑफ वेजेस विद इन 7 days इफ द नंबर ऑफ एम्प्लॉइज वर्किंग इन दैट फैक्ट्री इज लेस देन 1,000 एंड अदर केसेस इन 10 days ऑफ कंप्लीशन ऑफ वेज पीरियड। नाउ इसको अगर थोड़ा सा आप मेरे साथ समझने की कोशिश करो, सिंपल आइडिया इज कि अगर तो पहले तो हम समझते हैं कि वेज पीरियड का क्या मतलब है। वेज पीरियड का मतलब ये है कि आपने जब कॉन्ट्रैक्ट किया था एम्प्लॉयमेंट का, तो आपने लोगों के साथ क्या चीज डिसाइड की थी, क्या टाइम डिसाइड किया था कि कितने टाइम बाद आपको सैलरी मिलेगी या कितने टाइम में आपका वेज पीरियड होगा। फॉर एग्जाम्पल, मोस्ट ऑफ आर ऑर्गेनाइजेशन दे कैलकुलेट ऑन मंथली बेसिस, 30 days पर मंथ आपको सैलरी मिल रही होती है। तो सपोज हम कर लेते हैं कि अगर एक बंदा 1 जनवरी को स्टार्ट करता है अपनी जॉब, और 1 जनवरी से लेके ऑब्वियसली 1 फरवरी तक उसका वो मंथ कंप्लीट हो जाता है, तो 1 जनवरी टू 1 फरवरी जो है उसका 1 महीना कंप्लीट हो जाता है, और 1 महीने में आपने उसको कहा हुआ था कि आप उसको पेमेंट करोगे। अब ये 1 महीने के लिए उसने काम आपके पास कर लिया है, उसका वेज पीरियड जो है वो कंप्लीट हो चुका है। आपको उसको पेमेंट कर देनी चाहिए कब? एटलीस्ट अगर यहाँ 1 फरवरी को उसका मंथ एंड हो रहा है और वेज पीरियड खत्म हो रहा है, तो आप उसको 7 फरवरी तक पे दे दें। 7 फरवरी तक उसको पे मिल जानी चाहिए अगर वर्कर्स जो हैं वो लेस देन 1,000 है। अगर 1,000 से ज्यादा है तो फिर आपको मैक्सिमम उसको 10th ऑफ फरवरी तक आपको उसको पेमेंट कर देनी चाहिए। सो सिंपल आइडिया, जब उसका वेज टाइम पूरा हो जाए, आप 7 days के अंदर अंदर उसको पे कर दें अगर आपके पास लेस देन 1,000 एम्प्लॉयज हैं। और अगर आपके पास मोर देन 1,000 एम्प्लॉयज हैं, बिकॉज उनकी सैलरी बनाना एंड उसमें शायद टाइम लगता हो, तो फिर आपके पास मैक्सिमम 10 days है। तो जब भी वेज पीरियड खत्म होता है, वेज पीरियड के
विद इन 10 डेज आपने लोगों को सैलरीज दे देनी है, एंड इफ यू हैव लेस देन 1,000 पीपल आपने 7 डेज के अंदर अंदर उनको सैलरीज दे देनी है। अगर आप इसके बियॉन्ड जाते हैं तो ऑब्वियसली ये इलीगल है एंड तरीका ठीक नहीं है, एम्प्लॉयज जो हैं वो आपको सू कर सकते हैं। अब अच्छी ऑर्गेनाइजेशंस साइकोलॉजिकली क्या कर रही होती हैं, साइकोलॉजिकली आपको ठीक रखने के लिए, फॉर एग्जांपल बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो अपनी सैलरी पे कर रही होती हैं फर्स्ट या सेकंड को, और समटाइम्स दे इवन पे ऑन द 29th और ऑन 28th ऑफ द मंथ। अब हम समझ रहे होते हैं बड़ी अच्छी ऑर्गेनाइजेशंस हैं कि ये हमें सैलरी अभी मंथ पूरा होने से पहले ही सैलरी दे देती हैं। आई एम नॉट सेइंग कि हर ऑर्गेनाइजेशन ऐसे करती है, बट मोस्टली ऑर्गेनाइजेशंस क्या कर रही होती हैं उसको जरा बात को समझना। आपकी वो सैलरी कैलकुलेशन कर रही होती हैं 20th to 20th। इसका मतलब ये है कि आपकी सैलरी जो वो काउंट कर रही होती हैं वो 20th to 20th काउंट कर रही होती हैं। 20th फॉर एग्जांपल जनवरी से आपकी सैलरी वो शुरू करती हैं और 20th ऑफ फरवरी तक उन्होंने आपका वेज पीरियड रखा होता है जिस हिसाब से वो कैलकुलेट कर रहे होते हैं। सो यहां तक आपने 1 महीना काम कर लिया होता है 20th to 20th। सो वो क्या करते हैं कि ये टाइम वो अवेल करती हैं और आपको फॉर एग्जांपल सैलरी दे दी 30th को। तो जब आपको 30th को सैलरी मिलती है नॉर्मली इम्प्लॉयज ये समझ रहे होते हैं कि शायद उनकी ऑर्गेनाइजेशन बड़ी अच्छी है और उनको वो अभी मंथ एंड हुआ ही नहीं है तो पहले सैलरी मिल गई है। जबकि एक्चुअली क्या सिचुएशन होती है कि आपने पूरा महीना काम कर लिया होता है, आपकी वेज पूरे महीने की बन चुकी होती है, उसके भी आपको 10 डेज के बाद सैलरी मिलती है, लेकिन जस्ट बिकॉज वो कैलकुलेशन टू ट्वेंटी कर रहे हैं और हम अपने दिमाग में कैलकुलेशन ये रखी होती है कि कब मंथ एंड होगा और कब सैलरी आएगी, तो एक्चुअली आपका जो अर्निंग वाइज मंथ तो यहाँ एंड हो चुका था बट कैलेंडर वाइज मंथ यहाँ एंड हो रहा है ना। तो ये 10 दिन उनको या 7 दिन या 8 दिन उनको मिल जाते हैं जिसमें वो आराम से सैलरीज प्रिपेयर कर लेते हैं और प्रिपेयर करके आपको विद इन दीज 10 डेज आपको सैलरीज दे देते हैं। एक्चुअली आपने वो अर्न कर ली होती हैं सैलरीज 20th ऑफ दैट मंथ, लेकिन आपको मिलती कब है 29th या 30th को, विच मीन्स आपको मिलती तो वो 9th डे पे है, 8 9 दिन 10 दिन बाद मिल रही होती है सैलरी, लेकिन आपको ऐसे लग रहा होता है जैसे आप को सैलरी जो है वो फौरन महीना खत्म होते साथ ही मिल गई है। सो ये अच्छी टैक्टिक्स हैं, इस तरह के साइकोलॉजिकली लोग जो हैं उस ऑर्गेनाइजेशन के साथ बड़े ठीक रहते हैं कि ये बड़ी अच्छी ऑर्गेनाइजेशन है एंड टाइमली हमें सैलरी दे देती है। और इसमें एक और फायदा भी होता है कि जब 20th to 20th सैलरी आप दे रहे होते हैं तो आपको कैलकुलेशन करना भी आसान होता है, बजाय इसके कि आप 30th को कैलकुलेशन करें और फर्स्ट को आपको सैलरी देनी पड़े। सो यू हैव दीज 10 डेज जिसमें आप आराम से प्लान कर लेते हो और प्रॉपरली कैलकुलेशन हो जाती हैं एंड देन यू गिव सैलरीज टू पीपल। सो ये जो हमारा लेबर लॉ है, जो हमारा पेमेंट ऑफ वेज एक्ट है, ये हमें फर्दर इन चीज़ों के बारे में बताता है कि कैसे आपने इनको मैनेज करना है। उसके बाद जैसे हमने बात की थी कि ये फेडरल गवर्नमेंट आजकल ये लॉज नहीं बनाती, सो हर जो है प्रोविंशियल गवर्नमेंट वो लॉज बना रही होती है, तो हर किसी ने अपने लॉज बनाए होते हैं, बट मिनिमम वेज अभी फिलहाल जो पाकिस्तान में चल रही है इन 2019 एंड 20 दैट इज 17,500 रुपीज, ये मिनिमम वेज जो है ये आजकल हमारे पास चल रही है। बट अगेन इफ यू आर लिसनिंग टू दिस थिंग मे बी इन 2021 22 तो इट विल बी डिफरेंट, सो मेक श्योर ये इजिली आप चेक कर सकते हो कि मिनिमम वेज इस टाइम पाकिस्तान में क्या चल रही है। एंड वर्किंग आवर्स, जैसे हमने बात की थी कि वर्किंग आवर्स हमारे पास जो हैं वो 48 पर वीक हैं, पर वीक हमारे पास 48 आवर्स हम मैक्सिमम जो है वो लोगों से काम करवा सकते हैं, एंड वर्किंग डेज जो हैं दे आर 6 वर्किंग डेज। ये हमने पहले भी बात की, कुछ लोग अपने एम्प्लॉयज़ को 5 दिन के लिए बुलाती हैं, वो भी बहुत अच्छी बात है अगर वो अपने एम्प्लॉय को खुद से एक एक्स्ट्रा छुट्टी दे रही होती हैं और एक्स्ट्रा लीव दे रही होती हैं,
बट इवन इफ यू कॉल देम फॉर 6 डेज तो उनको जॉब पे आना चाहिए. एंड सेवेंथ डे जो है दैट मीन्स वन डे इन अ वीक वो छुट्टी जो है वो लीव जो है वो एम्प्लॉय के लिए लाजमी है. वो गवर्नमेंट की तरफ से लॉ की तरफ से आपको बताया हुआ है कि आपने उनको लीव देनी है. वन लीव पर वीक, मैक्सिमम आवर्स 48, मैक्सिमम डेज 6 डेज, 5 भी हो सकते हैं 4 भी हो सकते हैं, दैट इज टोटली ऑर्गेनाइजेशनल पॉलिसी. बट अगर 6 डेज हैं तो आवर्स 48 से ज्यादा नहीं होंगे. एंड अगर आवर्स 48 हो गए हैं और डेज कम लग रहे हैं तब भी ठीक है, आवर्स इससे कम लग रहे हैं तब भी ठीक है. सो ये आपने जो है वो कैलकुलेशंस अपने जहन में रखनी होती है. नाउ हमने कहा कि 48 आवर्स हैं, लेकिन अगर 48 आवर्स से ज्यादा आप किसी से काम करवाते हैं तो फिर आप उसको ओवर टाइम पे करते हैं. उस एम्प्लॉय को आपने ओवर टाइम पे करना होता है. अब उस एम्प्लॉय को कैसे ओवर टाइम पे करते हैं उस पर थोड़ी सी हम मजीद बात कर लेते हैं. ओवर टाइम फैक्टर यहां लिखा हुआ है. ओवर टाइम फैक्टर का मतलब ये है कि जब आप किसी एम्प्लॉय से एक्स्ट्रा काम करवाएंगे तो आप उसको एक्स्ट्रा टाइम का कैसे पे करेंगे. सो फैक्टर का मतलब सिंपली क्या है, फॉर एग्जाम्पल अगर आप 8 आवर्स पर डे नॉर्मली काम करते हो, नॉर्मल आपकी जो ड्यूटी है दैट इज 8 आवर्स पर डे, एंड आपकी जो उस पे आपकी जो वेज बनती है दैट इज 800 रुपीज, फॉर एग्जाम्पल आपकी 800 रुपीज जो है ना उस पे वेज बन जाती है 8 आवर्स की जॉब पे. अब इसका मतलब ये हुआ कि प्रो रेटा बेसिस पे पर आवर आपका रेट हो गया 100 रुपीज एक एम्प्लॉय का. यहां तक हमें समझ आ गई क्लियरली. 8 आवर्स उसकी नॉर्मल ड्यूटी है, 800 रुपीज उसकी नॉर्मल वेज है, और इसका मतलब है कि 1 आवर उसको 100 रुपीज का पड़ता है. अब फॉर एग्जाम्पल आप उस बंदे को कहते हो कि वो 10 आवर्स के लिए काम करे, 10 आवर्स के लिए काम करे, जबकि ड्यूटी उसकी 8 आवर्स की है, तो इसका मतलब 2 आवर्स वो एक्स्ट्रा काम कर रहा है. जब वो 2 आवर्स एक्स्ट्रा काम कर रहा है, अब ऑर्गेनाइजेशनल पॉलिसी होती है डिफरेंट कि ऑर्गेनाइजेशन ने क्या पॉलिसी बनाई हुई है, तो उस पे हो सकता है कि ऑर्गेनाइजेशनल पॉलिसी ये हो कि आपको ओवर टाइम जो मिलेगा वो आपको मिलेगा 1.5 के फैक्टर से, 1.5 के फैक्टर से. फॉर एग्जाम्पल अगर ऐसे लिखा हुआ है तो 1.5 के फैक्टर का मतलब यहां ये बनता है कि बिकॉज 100 रुपीज पर आवर उसकी नॉर्मल वेज बन रही है, सो 100 मल्टीप्लाई बाय 1.5 विल बी 1.5, दिस विल बी 150 रुपीज. 150 रुपीज बन जाएंगे. ये अब उसका बन गया है ओवर टाइम पर आवर, एंड बिकॉज उसने 2 आवर्स एक्स्ट्रा लगाए हैं सो 150 एंड 150, 2 आवर्स की उसकी जो वेज एक्स्ट्रा बनी है दैट विल बी 300 रुपीज. सो ये आपका ओवर टाइम का फैक्टर जो है वो बन जाता है. फैक्टर का मतलब है कि किस किस फैक्टर से आप उसको पे कर रहे होंगे. दिस 1.5 इज द फैक्टर. हो सकता है बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस ने 2 का फैक्टर लगाया ओवर टाइम के लिए, बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन ने हो सकता है 1.5 का लगाया हो. अगर ऑर्गेनाइजेशन आपको कहे कि 1 के फैक्टर पे मिलेगा, सो ये आपको खुद इजीली कैलकुलेट करना आ जाना चाहिए. उसका जो नॉर्मल रेट है पर आवर पर डे या जो भी है, जितना वो एक्स्ट्रा काम कर रहा है उस पर आवर रेट को या पर डे रेट को आप फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे, एंड मल्टीप्लाई करने के बाद आपको आइडिया हो जाएगा कि उसको एक्स्ट्रा पेमेंट आपने कितनी ज्यादा करनी है. सो ये हमारे पास जो है ये कुछ लेबर लॉज हैं, और इसमें आप प्लीज जरा देखें और इसको लेक्चर को गौर से सुनेंगे तो आपको क्लियरली आइडिया हो जाएगा. एंड नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक होगा वो हम इक्वल एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी की तरफ जा रहे होंगे, और उसको देखेंगे कि उसमें हमारे क्या लॉज एंड क्या चीजें जो हैं
वो पाकिस्तानी लॉस के मुताबिक कैसे हम इक्वल एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी को ट्रीट करते हैं। सो आज के लेक्चर में मेनली हमने जो चीजें डिस्कस की हैं दैट इज लेबर लॉज इन पाकिस्तान, कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ राइट्स होते हैं उनको हम अप्लाई करते हैं, एंड देन कॉन्स्टिट्यूशन हमें कुछ फंडामेंटल राइट्स जो है वो प्रोवाइड कर रही होती है। देन वी टॉक्ड अबाउट कुछ फैक्ट्रीज के लॉज हैं कि उसमें आपको ह्यूमन एंड जस्ट कंडीशंस लोगों को देनी पड़ती हैं। देन वी सेड कि जब भी आप लोगों को हायर करते हैं तो एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट जो है दैट शुड बी रिटन, एंड उसमें आपकी नेचर ऑफ जॉब एंड टेन्योर, वर्किंग कंडीशन, अलाउंसेस एंड पे, टर्म्स ऑफ द कंडीशंस ऑफ द अपॉइंटमेंट, ये सारी आपको मैंशन करनी है। अगेन जब आप टर्मिनेट कर रहे हैं तो तब भी आपने रिटन लेटर देना है टर्मिनेट करने के लिए। एंड देन इफ यू थिंक कि देर इज अ प्रॉब्लम एंड आपको उसको कोर्ट में लेके जाना है तो यू हैव 3 मंथ्स एज एन एम्प्लॉय, यू हैव 3 मंथ्स आप उसको कोर्ट पे ले जा सकते हो। देन वी टॉक्ड अबाउट कि कितने आवर्स नॉर्मली आप एम्प्लॉय से काम करवा सकते हैं। सो वी सेड 9 आवर्स पर डे और 48 आवर्स अ वीक आप मैक्सिमम काम करवा सकते हैं। एंड देन फिर हमने बात की कि जो हमारा माइन वर्कर्स हैं उनको हम 8 आवर्स पर डे काम करवा सकते हैं, बट अगेन वीकली आवर्स आर एट 48। लेकिन इसमें हमने जो मजीद कंडीशंस की बात की कि एक दिन और दूसरे दिन की जॉब के दरमियान का जो टाइम है दैट शुड बी एटलीस्ट 12 आवर्स। एंड फिर हमने कहा कि जो हमारा 6 आवर्स से ज़्यादा कंजेकटिवली काम ना करें, 6 आवर्स के बाद उनको एक 1 आवर की जो है वो आपको ब्रेक देनी ज़रूरी है। एंड देन मैटर्निटी लीव्स के बारे में हमने बात की कि जो भी जो एम्प्लॉई है 4 मंथ्स और द क्वालिफाइंग पीरियड जो भी रखा हुआ ऑर्गेनाइजेशन ने अगर वो पूरा कर लेता है तो उसको 6 वीक्स पटर्नल और पोस्टनेटल लीव जो है विद पे मिलेगी, और इससे ज़्यादा पे अगर उसको चाहिए तो ऑब्वियसली वो आप प्रोवाइड करेंगे बट विदाउट पे हो जाएगी। देन ड्यूरिंग मैटर्निटी लीव आप उस वर्कर को डिसमिसल लेटर नहीं दे सकते। Then we talked about the gazetted holidays, कि सारी gazetted holidays जो हैं they should be paid, और अगर किसी gazetted holiday पे किसी को job करना है आना पड़े तो फिर उसको या तो आप छुट्टी देते हैं, एक alternate off दे देते हैं, या फिर आप उसको उस दिन के पैसे pay करते हैं। And then we talked about कि cleanliness होनी चाहिए, drainage, ventilation and hygiene of workplace होनी चाहिए। Then we talked about that there should be a provision of drinking water. Passages, stairs, entrances and exit point should be very clear and well lighted. Then we talked about the well-being of people, that it should also be maintained. Then we talked about ki kisi bhi jo factory hai usme overcrowding nahi honi chahiye, bahut sare log bahut thodi jagah pe kaam na kar rahe ho itna ke logon ki health effect ho. Then we talked about this payment of wage act, ki aapko agar aapke paas 1000 से कम एम्प्लॉयज हैं तो वेज पीरियड पूरा होने के 7 दिन के अंदर अंदर आपको उनको पे करना है। इफ़ यू हैव मोर देन 1000 एम्प्लॉयज तब आप 10 डेज तक ज़्यादा से ज़्यादा उनको पे कर सकते हैं, एंड इसके बियॉन्ड जाते हैं तो वो ठीक नहीं है, वो इलीगल है। एंड देन वी टॉक्ड अबाउट मिनिमम वेज, एंड करंटली मिनिमम वेज इज 17,500। वर्किंग डेज जो हैं दैट इज 6 वीक्स पर वी 6 डेज पर वीक हैं। मैक्सिमम वर्किंग आवर्स इज 48। एंड फिर हमने कहा कि अगर आपको ओवर टाइम ज़्यादा लोगों से काम करवाना पड़ता है तो उसका कोई ना कोई फैक्टर आप डिसाइड करते हैं, उस फैक्टर से आप ओवर टाइम लोगों को पे कर रहे होते हैं। सो दिस इज ऑल फ्रॉम दिस लेक्चर। वील गो फॉर द नेक्स्ट लेक्चर विच इज़ इक्वल एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी, एंड उसमें फिर हम मज़ीद इंशाल्लाह उस पर बातें करेंगे। सो थैंक यू वेरी मच।